দক্ষিণ এশিয়ার আকাশে হঠাৎ করেই তৈরি হয়েছে নতুন এক উত্তেজনা ভারতের একটি এয়ারলাইন্সকে হঠাৎই আকাশসীমা সীমা ব্যবহারের নিষেধাজ্ঞা দিয়েছে বাংলাদেশ এই সিদ্ধান্তটি কার্যকর হতেই বদলে গেছে ভারতীয় ওই এয়ারলাইনের একাধিক ফ্লাইটের রুট বেড়েছে উড়াল পথের দৈর্ঘ্য কিন্তু প্রশ্ন হচ্ছে হঠাৎ কেন ভারতীয় এই এয়ারলাইন্সের বিরুদ্ধে এত কঠোর সিদ্ধান্ত নিতে বাধ্য হল বাংলাদেশ ইন্ডিয়া কো জোর কা ঝটকা দে দিয়া হ্যাঁ বাংলাদেশ নে জি হ্যাঁ स्पाइस जेट निजी एयरलाइन जो हिंदुस्तान की एक स्पाइस जेट एयरलाइन है वो क्या करती थी वो बांग्लादेश का रूट इस्तेमाल करती थी यानी एयर स्पेस फजा आसमान वो इस्तेमाल करके जाती थी लेकिन उसकी कुछ रकम पैसे जूझ जिसको कहते हैं यानी बकाया जात वो रहते थे वो अभी तक नहीं किए थे तो जिसकी वजह से फौरी तौर पर बांग्लादेश ने इसके ऊपर पाबंदी लगा दी कि भाई आपकी जो ये स्पाइस जेट एयरलाइन है वो हमारी एयर स्पेस आसमान फजा इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे उसके बाद इंडियन तिल मिला उठे इंडियन गुस्से से लाल हैं इंडियन मीडिया इसके ऊपर आग बगोला है कि बांग्लादेश कौन होता है हमारी एयर स्पेस को रोक देने असला दोस्तों मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है पहले मैं कुछ ओवरव्यू आपको दे दूं फिर हम ये वीडियो भी देखेंगे कि स्पाइस जेट जो एयरलाइन है हिंदुस्तान की उसको अपनी फजाई हदूद एयर स्पेस इस्तेमाल करने से बांग्लादेश ने रोक दिया है ये भारत की जो एविएशन इंडस्ट्री है उसके लिए एक बड़ी मुश्किल है और मैं समझता हूँ कि बड़ी मुश्किल में वो फंस भी चुके हैं और ये द डेली सन बांग्लादेश का अखबार है उसने भी कन्फर्म किया है वो खबर नशर की गई है फिर द इकोनॉमिक टाइम्स ये इंडिया का जरीदा है अखबार है उसने भी ये खबर नशर की अब देखें ये जो पाबंदी लगाई है इससे अब जो नुकसान है वो इंडिया को क्या होगा देखिए इससे जो प्रवास है ना जो एयरलाइन है फ्लाइट है उसका जो दुरानिया है ड्यूरेशन है टाइम है वो बढ़ जाएगा जाहिर बात है एक तो वो शॉर्टकट बांग्लादेश से होते हुए चले जाते थे शुमाल मगरबी रियासतों में मशर्की जो भारतीय शहर है मसलन गुहाटी और इमफाल वहां से जाते थे यानी बांग्लादेश से शॉर्ट टाइम कम लगता था अब ऐसा नहीं होगा अब ईंधन की खपत भी ज्यादा होगी यानी ऑयल ज्यादा लगेगा ऑपरेशनल अखराजात में भी इजाफा होगा टिकट की में भी इजाफा होगा इसीलिए इंडियन बहुत ही ज्यादा गुस्से में है बांग्लादेश के ऊपर गुस्सा निकाल रहे हैं भाई शेख हसीना के दौर में क्या होता था जैसे मैं तैसे यानी जो दिल करता था वो तो उन्होंने कहा था ये तो अपना माल है घर का माल है नो no प्रॉब्लम जैसे मर्जी बांग्लादेश की एयर स्पेस फजा आसमान को इस्तेमाल करो कोई पैसा वैसा नहीं देते थे कोई उसके ऊपर वो जनाब ये कोई रकम अदा नहीं करते थे लेकिन बांग्लादेश देता था हिंदुस्तान की जब वो एयर स्पेस इस्तेमाल करते थे रडार सिस्टम जाहिर बात है उनके अखराजात होते हैं ना तो लेकिन भाई अब जैसे ही प्रोफेसर यूनस की हुकूमत आई थी ना उन्होंने कहा भाई नहीं जैसे को तैसा टिट फॉर टैट सलाम को सलाम होगा अगर आप पत्थर मारेंगे हम भी चुप करके नहीं बैठेंगे तो उन्होंने कहा था कि हम अगर आप हमसे पैसे लेते हैं तो फिर हम आपकी जो एयर स्पेस है इस्तेमाल करने के पैसे देते हैं तो आप भी हमें दें तो अब अब उनको ये लेने के देने पड़ गए हैं इसी के ऊपर दोस्तों एक वीडियो क्लिप है वो देखेंगे फिर हम इसके ऊपर बात करेंगे जुड़े रहिएगा आखिर तक बांग्लादेशी मीडिया की बहुत ही अच्छी रिपोर्ट है इसको आप अंत तक आखिर तक जरूर देखिएगा फिर हम इसके ऊपर दोस्तों बात करेंगे थ्री टू वन एंड क्यूके पुरुष ना ভারতীয় বিমান সংস্থা স্পাইসেটকে বাংলাদেশের আকাশ ব্যবহারে নিষেধাজ্ঞা দেওয়া হয়েছে ভারতীয় বিভিন্ন গণমাধ্যমের খবরে বলা হয় বাংলাদেশ সরকারের এই সিদ্ধান্তে সংস্থাটির অভ্যন্তরীণ বিমান চলাচলের সময় এবং খরচ বেড়েছে বিশেষ করে কলকাতা থেকে গুয়াহাটি ইমফল যেতে স্পাইস বিমানগুলো এখন আর বাংলাদেশের আকাশ সীমা ব্যবহার করতে পারছে না ফলে ঘুরতে হবে দীর্ঘপথ খরচও বাড়বে অনেক বড় অঙ্কের বকেয়া দীর্ঘদিন যাবৎ পরিশোধ না করায় এমন সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে বলে জানিয়েছে বাংলাদেশ বিমান চলাচল কর্তৃপক্ষ বেবিচক ফ্লাইট ট্র্যাকিং প্ল্যাটফর্ম ফ্লাইট র্যাডার টোয়েন্টি ফোরের তথ্য অনুযায়ী বৃহস্পতিবার থেকে গুয়াহাটি কলকাতা ইমফল রুটে স্পাইস জেটের ফ্লাইটগুলো বাংলাদেশের সীমা এড়িয়ে চলছে দক্ষিণ এশিয়ার আকাশে হঠাৎ করেই তৈরি হয়েছে নতুন এক উত্তেজনা ভারতের একটি এয়ারলাইন্সকে হঠাৎই আকাশসীমা ব্যবহারের নিষেধাজ্ঞা দিয়েছে বাংলাদেশ এই সিদ্ধান্তটি কার্যকর হতেই বদলে গেছে ভারতীয় ওই এয়ারলাইনের একাধিক ফ্লাইটের রুট বেড়েছে উড়ালপথের দৈর্ঘ্য কিন্তু প্রশ্ন হচ্ছে হঠাৎ কেন ভারতীয় এই এয়ারলাইন্সের বিরুদ্ধে এত কঠোর সিদ্ধান্ত নিতে বাধ্য হল বাংলাদেশ বাংলাদেশের পক্ষ থেকে আকাশসীমা ব্যবহারের জন্য নিষেধাজ্ঞা জারি করা হয়েছে ভারতের বেসরকারি বিমান সংস্থা স্পাইসজেটকে মূলত একটি দেশের এয়ারলাইন যখন অন্য কোনো দেশের আকাশসীমা ব্যবহার করে থাকে তখন সেটি ব্যবহারের জন্য নির্দিষ্ট একটি চার্জ পরিশোধ করতে হয় আর ভারতের স্পাইসজেটকে সাময়িকভাবে বাংলাদেশের আকাশসীমা ব্যবহার থেকে বিরত রাখা হয়েছে বকেয়া এয়ার নেভিগেশন চার্জ পরিশোধ না করার অভিযোগে এই নিষেধাজ্ঞা জারির পর সবচেয়ে বেশি প্রভাব পড়েছে কলকাতা থেকে উত্তর পূর্ব ভারতের গন্তব্যগুলোর উপর কারণ কলকাতা থেকে গুহাটি এবং মণিপুরগামী ফ্লাইটগুলো এখন আর সরাসরি বাংলাদেশের আকাশ পাড়ি দিয়ে নিজ গন্তব্যে পৌঁছাতে পারছে না ফ্লাইট ট্র্যাকিং প্ল্যাটফর্ম ফ্লাইট রাডার টোয়েন্টিফোরের তথ্য বলছে স্পাইস জেটের বিমানগুলো বর্তমানে বিকল্প করিডর ধরে দীর্ঘ পথ ঘুরে উড়াল সম্পন্ন করছে ফলে ছোট দূরত্বের রুটে কয়েক মিনিটের অতিরিক্ত উড়ানো এয়ারলাইনটির জ্বালানি ব্যয়ের ওপর তাৎপর্যপূর্ণ প্রভাব ফেলতে শুরু করেছে তবে স্পাইস জেটের পক্ষ থেকে এই পরিস্থিতিকে রুটিন ইন্ডাস্ট্রি ইস্যু হিসেবে বর্ণনা করা হয়েছে সংস্থাটির একজন মুখপাত্র জানিয়েছেন বাংলাদেশের সংশ্লিষ্ট কর্তৃপক্ষের সঙ্গে নিয়মিত আলোচনা চলছে এবং দ্রুত সমাধানেও আশাবাদী তারা এছাড়া এয়ারলাইনটির নির্ধারিত সব ফ্লাইটও সময়মতো পরিচালিত হচ্ছে এবং যাত্রী সেবায় কোনো বিঘ্ন ঘটেনি বলেও জানানো হয় কিন্তু এই ঘটনায় স্টক মার্কেট অবশ্য সতর্ক দেশটির স্থানীয় গণমাধ্যমের তথ্য অনুযায়ী বম্বে স্টক এক্সচেঞ্জে স্পাইস জেটের শেয়ার প্রায় এক শতাংশ নেমে ষোলো দশমিক একাশি রুপিতে দাঁড়িয়েছে যদিও এটি বড় পতন নয় তবুও এটি ইঙ্গিত দেয় বিনিয়োগকারীরা পরিস্থিতির দিকে নজর রাখছেন हाँ আপনি आपने ये वीडियो देखी है बांग्लादेशी मीडिया की दोस्तों किस तरह से अब जो स्पाइस जेट एयरलाइन हिंदुस्तान की अब बांग्लादेश के फ़ज़ा एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं कर सकेगी ये बांग्लादेश ने रोक दिया है उनको अपनी फजाई हदूद इस्तेमाल करने से यानी हिंदुस्तान की स्पाइस जेट को अब इससे देखें जो उनको नुकसान है वो अब आप सबके सामने है बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा क्योंकि कहा जा रहा है कि उनको जो वाया है उनका टाइम है वो ज्यादा बढ़ेगा अब पहले बांग्लादेश की फ़जा इस्तेमाल करते थे जो उन्होंने यानी जो फ़्लाइट उनकी आधे घंटे में जानी होती थी वो सवा घंटे में वो पहुंचेंगे वहां पर यानी इतना टाइम का फ़र्क है फिर उसमें पेट्रोल ईंधन जो ऑयल है वो उसमें ज़्यादा लगेगा और टिकट के पैसे बढ़ेंगे इससे इंडियन आग बगोला उन्होंने तो होना ही होना है ना भाई लेकिन ये बांग्लादेश ने भाई फैसला कर दिया है आपका इसके ऊपर दोस्तों क्या कहना है बताइएगा कमेंट सेक्शन में मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में تب تك ليه. الله حافظ.